टॉप लोड वॉशिंग मशीन का कंप्लेन में आए हैं। अभी ये टॉप लोड खोल रहे हैं, इसमें क्या क्या कंप्लेन है वो आगे आपको पता चलेगा। ठीक है। प्रॉब्लम सर का ये था कि इसमें साउंड का प्रॉब्लम करता था, तो साउंड प्रॉब्लम के लिए हम आए थे जब, तो बोले कि मशीन भी कभी कभी चल रहा है कभी नहीं चल रहा है। तो हम बोले ठीक है, और कुछ प्रॉब्लम? तो एक और प्रॉब्लम बता रहे हैं कि जब ये चलता है तो यूं ही लिख देता है। हम बोले ठीक है, और कुछ प्रॉब्लम? तो 2-3 प्रॉब्लम बता दिए। हम बोले ठीक है सर, एक बार में सारा सोल्यूशन कर देंगे, इसमें जितना प्रॉब्लम है सब हटा देंगे, आप टेंशन फ्री रहिए। जब चेक किए इसको मशीन को बढ़िया से कि इतना प्रॉब्लम क्यों दे रहा है ये, तो पता चला कि इसका एक मैग्नीशियम होता है जिसको हम लोग क्लच भी बोलते हैं, वो ख़राब हो गया है। और क्यों ख़राब हुआ? ख़राब होने का कारण ये है कि इस मशीन का इतना ही ज़्यादा डस्ट था, इतना ही ज़्यादा डस्ट है कि कुछ कहने का नहीं है। इसीलिए हम लोग जब स्केल को पाउडर बताते हैं कि सर ये डालिए, सारा कस्टमर को लगता है कि हम लोग नहीं, खाली पैसा लेने के लिए हम लोग डालवाते हैं कि 500-600 रुपये लग जाएगा और फिर वो चला जाएगा। तो हम लोग उसके लिए नहीं डलवाते, हम लोग डलवाते इस गंदगी के लिए कि ये गंदगी जो बन रहा है ना, ये नहीं बनेगा। जब आप स्केल को पाउडर यूज़ करेंगे ना तो ये गंदगी नहीं बनेगा। कंपनी क्यों बनाया वो पाउडर को? इसी कारण से। ठीक है। अब ये प्रॉब्लम क्यों आया? क्योंकि मशीन को कभी क्लीनिंग करते ही नहीं थे, जब से लगाए तब से चल रहा है तो चल रहा है, तो ये प्रॉब्लम आना ही आना था। देखिए किस तरह गंदगी है मशीन के अंदर। देखिए ये ड्रम है, अब जब कपड़ा धोएंगे इस गंदगी लगा हुआ आएगा। आप कभी देखे होंगे जब कपड़ा आप डालते होंगे ब्लैक कपड़ा, उसमें स्पॉट स्पॉट लगा हुआ आता होगा गंदगी। क्यों आता है? ये जो गंदगी दिख रहा है ना इस ड्रम में, स्टील वाले में, इसके कारण ही गंदगी वो आता है। तो बोलते हैं कि मशीन खराब है। मशीन खराब नहीं होता है, मशीन ठीक रहता है, मगर प्रॉब्लम ये है कि हम लोग क्लीनिंग नहीं करते उस चीज़ को। अभी ये देखिए ये पूरा गंदा भर गया। इसके कारण क्या हो कि मैग्नीशियम जो था उसको चलाने में दिक्कत हो रहा था, क्योंकि इतना डस्ट भरा हुआ था कि उसको चलने में दिक्कत कर रहा था। देखिए किस तरह डस्ट है। अब इसको बढ़िया से क्लीनिंग करेंगे, मैग्नीशियम चेंज करेंगे, उसके बाद देखते हैं मशीन को क्या है। इसको बोलता है मैग्नीशियम, कोई बोलते हैं क्लच। ठीक है। ये हो गया पुराना वाला जो लीकेज कर गया, जब चलते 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 इतना लोड ही पड़ गया उस पर, तो वो प्रॉब्लम करने लगा। अभी हम जो लगाएंगे वो नया लगाएंगे, इसी तरह वो भी रहेगा, आपको वो भी हम दिखा दे रहे हैं। ठीक है। देखिए ये हो गया नया वाला। तो ये सब जो है थोड़ा ध्यान दीजिएगा, तो प्रॉब्लम मशीन कभी नहीं करेगा। थोड़ा इसके लिए एक पाउडर आता है, वो पाउडर डालिए, क्लीनिंग करिए। और दूसरी चीज़, आप जहाँ पे लगाए हैं आपके घर पे पानी का हार्डनेस कितना आ रहा है, वो भी डिपेंड करता है आपका वॉशिंग मशीन पे। क्योंकि क्या है कि पानी का हार्डनेस ज़्यादा रहेगा, कचरा आएगा तो ये होना ही होना है। और आप जब कपड़ा जो डाल रहे हैं उसमें भी गंदगी रहता है, तो उसमें भी प्रॉब्लम करेगा। अभी इसको बढ़िया से धो लेते हैं, धोने के बाद वापस से लगा के उसके बाद चेक करते हैं कि चल रहा है कि नहीं चल रहा है। अभी इनका क्लीनिंग कराते हैं तो कोई प्रॉब्लम नहीं होता। अभी जो खामा का 6-7 हज़ार रुपये खर्चा होगा, अभी जितना हो सका उतना क्लीनिंग कर दिए हैं, बाकी जो है पाउडर डालेंगे, क्लीनिंग हो जाएगा। और भी स्टील का देखिए कैसा दिख रहा है, अभी पहले कितना गंदा दिख रहा था और अभी कितना साफ दिख